हॅलो किड्स नमस्कार वेलकम टू लर्न मराठी लँग्वेज नमस्कार मुलांनो शुभ प्रभात यत्ता सातवी मधील सातवा धडा आजारी पडण्याच्या प्रयोगाचा आपण दुसरा भाग आज सुरू करत आहोत हळूच मी खुर्चीवर बसलो आणि लोकांकडे त्याका बघू लागलो मैथिरेच चेअर पे बैठा और लोगों के पास सरप्राइज में देखने लगा क्या कर रहे हैं लोग टका पक्का बगने में ऐसे एकदम एक्साइटेड होके सरप्राइज होके देखने काही ही लोग कनौत होते सम पीपल वेर ग्रोनिंग इन पेन कुछ इंजेक्शन घेन बसले होते सम हर टेकन एन इंजेक्शन अपने दंडा वरिया पिव्या डागा कड़े मोटे फुशारकी ने पहात होते तो जब भी हम एक हाथ पे इंजेक्शन लेते हैं तो हम वो इंजेक्शन के तरफ बार बार देखते हैं ना तो ऑथर को वो बच्चे को लग रहा था कि वो शो ऑफ कर रहे प्राउडली देख रहे अपने वो को जहां पे इंजेक्शन लगाया है पुष्कर लोग निगुन गए का नंबर आता गया डॉक्टर चेक करते गए और बहुत सारे लोग निकल गए मग मैं हलूस छोटी बाटली डॉक्टर मला बर वाटत नहीं हो मला ही औषध हवा है सो so, सब लोग निकल जाने के बाद इसने छोटी सी अपनी जो बॉटल रखी थी खुद के लिए वो डॉक्टर के टेबल के पास रख दी स्लीट कर दी और बोला डॉक्टर मुझे भी अच्छा नहीं लग रहा है आई एम ऑल्सो नॉट फीलिंग वेल आई ऑल्सो नीड मेडिसिन यह हिंदी ट्रांसलेशन और आ, डॉक्टर तो को उसे देख के लगा होगा कि ये तो फेट लग रहा है इससे क्या हो रहा है तो इसीलिए वो ऐसे रहे होंगे क्या गुबगुबित गुब ये गुलगुलित नहीं है गुपगुबित खाते वोपता अ मजा वही

कदाचित इंजेक्शन सुधा इवन गिव मी एन इंजेक्शन नहीं कुछ मनावे दे भी सकते हैं मैं कसले तरी ओष बाटली ही माइट फील मेडिसिन इन बच्चे को अपने भाग्य पे है लग रहा है अरे खुशी का ठिकाना नहीं रहा इसका आहा ही स्वतंत्र बाटली फाइनली आई वॉज गोइंग टू गेट मै ओन मेडिसिन बॉटल दादाजी बट आई चीज सो जब वो ब्रदर और सिस्टर उसके थे वही जो मेरा दवाई है तू हाथ मत लगाना ऐसे बोलते हैं तो वो नहीं होगा no तो. so, डॉक्टर के बेड पे जो भी सोते हैं ना वो बीमार होते हैं वीक होते हैं दुखी होते हैं पर यहाँ पे तो केस कुछ अलग ही है एवडा डॉक्टर खोली ताले जस्ट देन द डॉक्टर एंटर द रूम

At least one. एक तरी डॉक्टर मना ले हो का डॉक्टर रिप्लाइडली oh, really? डॉक्टर को तो ये समझ में आ रहा है कि इसे कुछ हुआ नहीं हैसेपन गैट okay? मोमेंट अ बोल्ड थॉट फ्लैश इन माइ माइंड धारसे बोल्ड थॉट अगर खासगी आवाजर विचार खासगी मीन स्लो एकदम सॉफ्ट आवाज प्राइवेट जो दूसरों को किसी को सुनाई नहीं दिए तुम्हाला ऑपरेशन करता येतं का हो डॉक्टर डॉक्टर डू नो you टू know ऑपरेशन डॉक्टर माझ्याकडे एकदम बघायला लागले डॉक्टर स्टार्टेड स्टेड ऍट मी सडनली थोडे थांबून म्हणाले का रे बाबा आफ्टर अ ब्रीफ पॉज ही सेट वाय वाय किड नाही करायचं असेल तर ते सुद्धा करा मी काही घाबरत नाही तो ये बच्चा बोल रहा है कि मैं की इफ यू वॉन्ट टू डू एट द ऑपरेशन डू इट आई एम नॉट स्केड एट ऑल डॉक्टर पहात रहे डॉक्टर केप लुकिंग एट मी माला वाटले ते बहुते माजा सूचने वर विचार करत असावे तो बच्चे को क्या लग रहा है कि डॉक्टर अगर मेरे पास देख रहे हैं तो वो शायद सोच रहे हैं कि कौन सा ऑपरेशन इसका करूं मैं कोई भरा ले तो फारत चांगले इट वुड बी ग्रेट इफ ही सेड यस ऑपरेशन mm -hmm. केस स्था, तो भरी जाए सग ऑपरेशन दू रिय परफॉर्म द एक्साइटमेंट, आई विल रन स्ट्रेट होम प्राउडली शो द वन माय सर्जरी सो इज बच्चे को ऑपरेशन एक मेडल की तरह रहा है थंडपनी बराय आता अस कर खा बॉक्टर डॉक्टर ली सेड ऑल राईट नाव डू वन थिंगाऊन मी मोठ्या नाखुशीनेच खाली उतरलो आय रिलकंटली गोट डाऊन अँड लुक फेस विथ क्युरिओसिटी चेहऱ्याकडे उत्सुकतेने बघू लागलो हे बघ तुला काही झालं नाही समजलं ना ठणठणीत आहे तुझी तब्येत तेव्हा औषध काही नाही घरी अरे रे डॉक्टर लोक देर इज नथिंग रॉंग विथ यू वॉट इट समजलं ना यू आर परफेक्टली फाईन

प्लीज गिव मी सम मेडिसिन तो ऐसे ये बच्चा जो है वो मेडिसिन लेने के लेने के लिए एक्साइटेड था और खुद फिट होने के बाद भी वो सिर्फ मेडिसिन इंजेक्शन इवन सर्जरी के लिए भी रेडी था तो इससे बीमार पड़ने में बहुत मजा आ रही थी तो ये क्योंकि ये कभी बीमार ही नहीं पड़ा था तो ऐसे ये बहुत ही आ, अच्छी स्टोरी थी अब इसका ये हिंदी ट्रांसलेशन मीनिंग ऑफ वर्ड्स यहाँ पे मैंने समानार्थी शब्द दिए हैं विरुद्धार्थी शब्द भी है आप ये सब अपने बुक में जरूर लिखिएगा हमारा और एक चैनल है द मैथ साइंस हब जहाँ पे हम मैथ्स और साइंस के कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के ट्यूटोरियल वीडियोस अपलोड करते हैं डू विजिट इट एंड नेक्स्ट हम लेंगे शब्दांचे घर ये पोयम है तो ही कविता पर नेक्स्ट टाइम शिक्षा तो परंतु बोला हर हर महादेव